यार ये दोनों बच्चे पढ़ाई करने के लिए नीचे बैठी और अपनी अपनी बुक से पढ़ाई करने लग गई। तभी ये जानवी उस मिताली को कुछ कहने लगी कि मिताली देख, मेरे पास तो कलर बॉक्स और लैपटॉप भी है, तेरे पास तो कुछ भी नहीं है रे। और इसमें से एक मुझे दे दे। मैं तो नहीं दूंगी, जा भैया के पास जाके लेके आ जा। अच्छा हाँ, भैया के पास जाके तेरे से भेजे प्रोडक्ट लेके आऊंगी। और देखो गाइस मैं वो फ्लिपकार्ट से लेकर आ गया, तो चलिए इसे खोलकर देखते हैं। लेकिन अगर आप भी स्टूडेंट हो तो इस वीडियो को लाइक करो और आपको कौन से कलर का पेन पसंद है कमेंट करके बताओ। तो ये है बच्चों के लिए शानदार सा रेफ्रिजरेटर का पूरा सेट, जिसे पकड़ने के लिए ऊपर हैंडल भी दे रखा है और ये रियल फ्रिज के शेप में दिखाई देता है, जिसमें अंदर की तरफ ये लिक्विड्स के प्रोडक्ट रख सकते हैं और इस सेक्शन में एग और बीच में यहाँ पर जूस की अलग अलग बोतलें भी दे रखी है। इसके अलावा लेफ्ट साइड में ये आरओ लगा हुआ है, जिसका बटन पुश करके बच्चा यहाँ से आसानी से पानी पी सकता है। और नीचे की तरफ इस बॉक्स में सब्जियां वगैरह रखने के लिए जगह दे रखी है और साथ ही में ये वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स भी देखने को मिलते हैं। बाकी मुझे तो ये रेफ्रिजरेटर काफी शानदार लगा और फिर मैंने ये रेफ्रिजरेटर का सेट उस बच्ची को दिया तो वो भी काफी खुश हुई और उस रेफ्रिजरेटर को देखकर उस बच्ची को चिढ़ाने लगी कि प्रोडक्ट। और अगर आपको भी ऐसा रेफ्रिजरेटर का पूरा सेट चाहिए तो इस व्यू बटन पर क्लिक करके जल्दी से मंगा लो।